अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा डैमेज पीवीसी पाइप कैसे रिपेयर करते हैं। सबसे पहले डैमेज हिस्से को काट दीजिए। इसको काटने के बाद एक फ्लेक्सिबल पाइप लेना है और पाइप के अंदर डाल देना है ताकि पानी का रुख तब्दील किया जा सके। पानी का रुख तब्दील करने के बाद ग्लू लगा लेना है और हैंडल वाल के ऊपर भी ग्लू लगा देना है और हैंडल वाल को अच्छे तरीके से इसके ऊपर फिट कर देना है। फिट होने के बाद फ्लेक्सिबल पाइप निकाल लेना है और दूसरा हिस्सा पाइप का ग्लू लगा के अच्छे तरीके से लगा लेना है। ये लीजिए, आपका पाइप रेडी हो गया। वीडियो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।